कानपुर ब्लास्ट केस में हटाए गए एसीपी मूलगंज थाना अध्यक्ष समेत 6 पुलिस वाले भी किए गए सस्पेंड। कानपुर पुलिस के मुताबिक कोई आतंकी धमाका नहीं था, न ही धमाके के पीछे कोई साजिश थी। अवैध पटाखा रखने के आरोप में 12 लोगों को हिरासत में लिया गया। कानपुर ब्लास्ट केस में पुलिस के मुताबिक स्कूटी में नहीं, दुकान के पास रखे तख्त के नीचे हुआ ब्लास्ट। हादसे का नया सीसीटीवी वीडियो भी सामने आया। कानपुर में स्कूटर ब्लास्ट का सीसीटीवी फुटेज सामने आया। धमाके के बाद भागती नजर आई महिला। पुलिस का रात भर चला सर्च ऑपरेशन। उत्तर प्रदेश के कानपुर में सड़क किनारे खड़े 2 स्कूटी में जोरदार धमाके से मचा हड़कंप। 8 लोग बुरी तरह से झुलसे। कानपुर ब्लास्ट केस में एनआई की एंट्री, जांच की बागडोर संभाल सकती है एनआई के अधिकारी उत्तर प्रदेश एटीएस के लगातार संपर्क में। मध्य प्रदेश के कफ सिरप मामले में मरने वाले बच्चों की संख्या 21 हुई। छिंदवाड़ा में किडनी फेल होने से एक और बच्चे की मौत। कफ सिरप मामले में सूत्रों के मुताबिक तमिलनाडु सरकार नहीं दे रही है दवा उत्पादन और सप्लाई की जानकारी। तमिलनाडु में ही बनता था जहरीला सिरप। छिंदवाड़ा कफ सिरप केस में मध्य प्रदेश पुलिस ने आरोपी कंपनी के मालिक को गिरफ्तार कर लिया। चेन्नई से आरोपी रंगनाथन की गिरफ्तारी। मध्य प्रदेश के खंडवा में बड़ी लापरवाही, प्रतिबंधित कफ सिरप मरीजों तक पहुंचा। अब तक 183 बोतल जब्त की गई। छिंदवाड़ा कफ सिरप कांड में बड़ा खुलासा हुआ है। प्रशासन ने 12 दिन तक बच्चों की मौत छुपाई। आरोपी कंपनी पहले से बैन थी। छिंदवाड़ा कफ सिरप कांड के बाद केंद्र सरकार का बड़ा फैसला, दवा बनाने से पहले हर बैच की टेस्टिंग जरूरी। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कीर स्टारमर और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच बातचीत हुई है, मुलाकात हुई है। दोनों देशों के बीच व्यापार को लेकर कई बड़े फैसले लिए गए। ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह कैनबरा के वॉर मेमोरियल में शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। राजनाथ सिंह का ऑस्ट्रेलिया के उप प्रधानमंत्री ने स्वागत किया। कांशीराम की जयंती पर लखनऊ में बसपा सुप्रीमो मायावती का शक्ति प्रदर्शन। मायावती ने योगी सरकार की तारीफ की तो समाजवादी पार्टी को दिखाया आईना। लखनऊ की रैली में मायावती ने अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान किया। बोली, चुनाव से पहले गठबंधन करने का बीएसपी को नहीं होता कोई फायदा। बीजेपी से नाराजगी के सवाल पर चिराग पासवान का बयान, कहा जब तक मैं मंत्री हूं तब तक मंत्रालय की भी जिम्मेदारी, फिलहाल उसे देखने जा रहा हूं। सीट बंटवारे को लेकर एनडीए में मंथन जारी। नाराजगी की खबरों के बीच चिराग के घर पहुंचे नित्यानंद राय। चिराग के न मिलने पर उनकी मां से मुलाकात। बिहार चुनाव के लिए पैरामिलिट्री फोर्स की कंपनियां तैनात होंगी। सीआरपीएफ बीएसएफ के जवानों की लगाई जाएगी ड्यूटी। उत्तर प्रदेश के मथुरा में एएनटीएफ की आगरा यूनिट ने 2 ड्रग तस्करों को पकड़ा। 2 करोड़ रुपए की करीब 1.5 किलो हेरोइन बरामद। अखिलेश यादव से मुलाकात के बाद बोले आजम खान, ये निजी मुलाकात थी, हमारे रिश्ते आधी सदी पुराने हैं, जिम्मेदारी दोनों की है। रामपुर की सियासी हलचल के बीच सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया पर लिखा, गहरी होती है जड़ें और साया भी गहरा, बड़े दरख्तों की बात ही कुछ और होती है। बिहार के सीतामढ़ी में बाइक सवार 3 अपराधियों ने शख्स की गोली मारकर हत्या कर दी। वारदात के बाद इलाके में दहशत, पुलिस जांच में जुटी। पटना में राबड़ी देवी के आवास के बाहर आरजेडी कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया। बसौड़ी विधायक रेखा देवी पर कार्रवाई की मांग। मध्य प्रदेश के खंडवा में भीषण सड़क हादसा, रिक्शा और बाइक की जोरदार टक्कर। हादसे में 7 घायल, 4 की हालत गंभीर। आईपीएस वाई पूरन कुमार आत्महत्या मामले में कांग्रेस सांसद वरुण चौधरी की मांग, न्यायिक जांच कमेटी बने, सुसाइड नोट में नाम सार्वजनिक हो। उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद में पुलिस ने शातिर गाड़ी चोर को गिरफ्तार कर लिया। बदमाश पिस्तौल, कारतूस और चोरी की गाड़ी बरामद। चंडीगढ़ में डीजीपी वाई पूरन कुमार का आज होगा पोस्टमार्टम। उनकी पत्नी ने सेक्टर 16 अस्पताल मोर्चरी में जाकर शव देखा। दिल्ली के कोटना मुबारकपुर में 25 साल की लड़की की चाकू से गोदकर हत्या। बाहर से बंद था युवती का कमरा, जांच में जुटी पुलिस। उत्तर प्रदेश के बागपत में बाइक पर आई लव मोहम्मद लिखने पर पुलिस ने काटा चालान। पुलिस ने सफाई में बताया गलत नंबर प्लेट और पार्किंग पर कार्रवाई की गई। बिहार के भागलपुर में आरजेडी नेता तेजस्वी यादव ने चुनावी प्रचार की शुरुआत कर दी। इस दौरान उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और बीजेपी पर हमला बोला। बिहार के सिवान में पुलिस और एसटीएफ की टीम ने एक गांव में छापेमारी कर हथियारों का जखीरा बरामद किया है। इस दौरान एक महिला समेत 3 लोगों को गिरफ्तार किया गया। उत्तर प्रदेश के संभल में सरकारी जमीन पर अवैध निर्माण को प्रशासन के बुलडोजर ने ध्वस्त कर दिया। कई बार नोटिस मिलने के बाद भी जमीन को खाली नहीं किया गया था। भोजपुरी स्टार खेसारी लाल यादव की पत्नी चंदा देवी आरजेडी से लड़ेंगी चुनाव। छपरा सीट से टिकट मिला लगभग तय। भोजपुरी स्टार पवन सिंह की पत्नी ने खुलासा किया है। पवन सिंह पर लगाया टॉर्चर करने का आरोप, कहा डाइवोर्स केस के दौरान 1 रुपया नहीं दिया। बिहार के वैशाली में एनआई की रेड में एक वकील के घर से पिस्टल, कारतूस और 4 लाख रुपए कैश बरामद। एनआई ने इस रेड को अंजाम दिया। बिहार के डिप्टी सीएम विजय कुमार सिन्हा का बयान, कहा एकजुट है एनडीए, मजबूती से उतरेंगे चुनावी मैदान में। छत्तीसगढ़ में अबूझमाड़ में 16 नक्सलियों ने एक साथ पुलिस के सामने सरेंडर किया है। नक्सलियों पर 48 लाख का इनाम था। बिहार के भागलपुर में जनसभा को संबोधित करने के बाद तेजस्वी का पोस्ट लिखा, बिहार बदलाव के लिए तैयार है। दुबई से दिल्ली आए एक विमान में मौजूद 148 यात्रियों का सामान लापता हुआ। यात्रियों ने एयरपोर्ट पर हंगामा किया। विमान कंपनी ने यात्रियों को खोया सामान वापस देने का भरोसा दिया। पटना पुलिस ने राजकुमार राय हत्याकांड के शूटर समेत 4 आरोपियों को गिरफ्तार करने का दावा किया। पुलिस ने हत्याकांड में इस्तेमाल हथियार को जब्त किया।
पश्चिम बंगाल के बीजेपी सांसद खगेन मुर्मू का बड़ा दावा, कहा हमलावर घुसपैठिए थे इसीलिए कोई कार्रवाई नहीं हुई। एलजेपी रामविलास पार्टी के नेता अरुण भारती का बयान, कहा चुनाव नीति और रणनीति पर बैठक चर्चा के बाद फैसला सार्वजनिक करेंगे। बिहार के भभुआ से आरजेडी विधायक भारत बिंदा ने इस्तीफा दे दिया है। बीजेपी के टिकट पर आने वाले चुनाव लड़ सकते हैं भारत बिंद। बिहार के नवादा में बस में सोने की चेन चुराते पकड़ी गई महिला, यात्रियों ने पकड़कर पुलिस को सौंपा। घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। एलजेपी रामविलास सांसद शांभवी चौधरी का बयान, कहा पार्टी बिहार चुनाव में 100% स्ट्राइक रेट से उतरेगी। कल्याण बैनर्जी ने राज्यपाल सीवी आनंद बोस पर बोला हमला, कहा केंद्र सरकार के एजेंट है राज्यपाल। विकासशील इंसान पार्टी के प्रमुख मुकेश सहनी का बयान, कहा महागठबंधन पूरी तरह से एकजुट है, हमारी सरकार बनेगी और मुख्यमंत्री होंगे तेजस्वी यादव। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस बोले संवैधानिक और कानूनी विकल्प मौजूद है, अदालत और सुप्रीम कोर्ट के फैसले दिशा दिखाते हैं। उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर में पुलिस ने गैंगस्टर उपेंद्र पाल सिंह की संपत्ति कुर्क कर दी। 35 लाख रुपए की जमीन को जब्त किया गया। गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई की गई।